नमस्कार नूतन वर्षर अभिनंदन सहित आज चिकित्सक कार्यक्रम को स्वागत करुच्ची मु प्रवीण। दर्शक बंधु शीत प्रकोप दिन को दिन बढ़ा लगिला थंडा एते जे लोक घर बाहर कुंथु कुंथु होउचंती। बड़ कथा होउची अनेक व्यक्ति एही समय थंडा काश देखा मिले। किछि लोक श्वास रोगजनित समस्या दे गति करिथांती। तेबे श्वास रोग कहीं देखा दी थाए केउ माननकु एही रोग हुए शीत दिन मानकरे जड़े श्वास रोगी निजर किभली जत्न नेब। तेबे ए सबु प्रश्नर उत्तर जानिबा आज चिकित्सक आमर आलोचनार विषय वस्तु रही शीत और श्वास। तेबे संपर्क में आलोचना आम सहित स्टूडियो उपस्थित अच्छा पल्मोनारी मेडिसिन स्पेशलिस्ट डॉक्टर CR राव। डॉक्टर राव आपन को स्वागत करुच्ची आमर स्वतंत्र उपस्थापना को। मुख्यतः प्रथमे जानिबा आमे दर्शकों को प्रथमे कहि दियंतु जे श्वास रोग कौन क्यों रोगी को आमे श्वास रोग होइछि बोली कहबा। जो रोगीर काश होची एवं काशटा कफ बाहरुनी आज्ञा एवं काशटा भोर भोर बेसी होची एवं काशी काशी बेदम होउची एवं चाले हालिया लागुची एवं काशी काशी कम कफ पड़ची आमे से रोग श्वास रोगीर लक्षण बोली कहा जाय। सर बेसिक लक्षण कौन अच्छी जनक पाखे जदि श्वास रोग जनक होइछि आमे कौन देखिबा तांको भितरे कौन लक्षण सब देखिबा आमे जे प्रकृत रे काश जो होची कौन से औषध से काटू करू नाही काश प्राय मास मास लागि थाउची चाले हाले लागुची एवं से जो काश रोगटा बेले बेले ऑटोमेटिक कमी जाउची पुणी 6 मास वर्ष पर पुणी श्वास काश वाले होउची। अच्छा आमे से रोग भाबिया जे काश होउची बोली एवं ए काश श्वास काश हे पारे आजमा हे पारे COPD हे पारे किबा हार्ट फेल हे पारे किंतु जो रोग काश श्वास बोली भाबिया से पेशेंटर काश होउतबो एवं ऑटोमेटिक कमी जिवो किंतु कौन से कफ सिरप काम करिवो नाही एवं से कोबल कि वर्ष वर्ष संपूर्ण भल रह पुणी काश हम एवं काशटा शीत दिन हम कि वर्षा दिन हम कि हठात मेघुआ पाग हम ये समय काश है भाविया जे से रोग काश हो। सर आम आलोचना करवा किंतु यार भितर दर्शक मानक भी कही रखा जे आपण मैंने भी चाहिए आम सहित आलोचन सामिल पारे जदि आपण मन में कौन प्रश्न अच्छे संपर्कित आपड़ चाहिए डॉक्टर को पचारि पारे आमको टेलीविजन स्क्रीन जो नंबर दि जाइए से नंबर आप डायल करूँ आम सहित कथा हूँ। सर अनेक प्रश्न रही यार भितर गोटे रहा जे स्वास्थ्य रोगर प्रकार भेद रही कि निश्चय प्रकार भेद अच्छे केते रोगी श्वास हुए वर्ष तमाम श्वास हुए से रोगीर औषध पत्र सब दरकार पड़ो कंट्रोल करा पेरिनाल आजमा कहती एवं केते रोगी केवल वर्ष शीत दिन हुए कि वर्षा दिन हुए कहती सीजनाल आजमा कहती एवं से वर्ष ऋतु सरीगला पुणी से रोगी आ किसी लक्षण देखा जाए ना। अच्छा सीजनल केवल खाली गोटे सीजन देखा सीजन देखा शीत दिन हुए वर्षा दिन हुए हठात मेघुआ पाग है कि हठात किसी गोटे परफ्यूम सुंगी पकेला कि हठात ब्लीचिंग पाउडर बाथरूम में धोईदेला से स्मेल आसी श्वास रोग कहते। सर क्यों व्यक्ति मानक अधिक श्वास रोग होता है बोली आमे कहि परिबा जो रोगी पिलादिन श्वास रोग अच्छी एवं से रोगी जदि प्रकृत में मेडिसिन पत्र किसी नौ ना डाक्तर परामर्श अनुसार इनहेलर किसी नौ ना एवं विभिन्न प्रकार स्मोकिंग करुच्ची एवं केवल पासिव स्मोकिंग जो कि सांग स्मोकिंग करुच्ची पाखे से रोचे से सब केस श्वास रोग को बेसी संक्रमण होवार चांसेस थाए। हाँ किंतु आमे देखू जे अनेक व्यक्ति थांती अवॉइड कर दियंती सिचुएशन को मेडिसिन नेबेनी डाक्तर सहित से परामर्श करेंगे अवॉइड करती एभली स्थिति में श्वास रोग केते भयंकर होबार चांसेस थाए निश्चय अच्छी एवं से रोगी कहते सेल्फ इनफ्लिक्टेड इंजुरी से को डाक्तर परामर्श नि मन को मन औषध खाइबे क्वाक मेडिसिन नेबे अन्य प्रकार अनसाइंटिफिक वे ट्रिटमेंट करेंगे से गुड़ को आम भावुँ प्रकृत से निजे निजे निजक अनिष्ट कर। अच्छा यार सर प्राथमिक चिकित्सा पद्धति अच्छी कि जदि आम जाना जन को श्वास रोग होती से जगह प्राथमिक चिकित्सा पद्धति कौन रही है प्रथम आम कन्फर्म करा श्वास रोग अच्छी ना। अच्छा कन्फर्म करवा प्रथम हाँ प्रथम आम गोटे पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट बा गोटे ब्लोइंग मेकानिज्म था जोटा कि आप कंप्यूटर देखिए से प्रकृत में रोगर लंग्स केते पावर अच्छी एवं से जब कन्फर्म है प्रकृत श्वास रोग अच्छी तो श्वास ट्रिटमेंट भल हो तापर रक्त परीक्षा करा रक्त में इस्नोफिल अच्छी भावे श्वास रोग अच्छी बोली एवं ECG कर ECG जब नॉर्मल अच्छी भावे श्वास रोग अच्छी बोली तेणु प्राथमिक चिकित्सा है आपंकर चिकित्सा डायग्नोसिस दरकार डायग्नोसिस केमती हुए और जब कहली पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट रक्त परीक्षा चेस्ट एक्सरे जाना प्रकृत श्वास रोग अच्छी और तार गोटे बेसलाइन टेस्ट कराए और प्रति वर्ष आम पल्मोनरी फंक्शन कर जानू प्रकृत श्वास रोग अधिक होची कि कमी जाऊँगी विथ मेडिकेशंस। सर बिना बिना आम जदि आम चिन्हट करवा रोगी को आम कहते यही पद्धति आम ये करवा किंतु वर्तमान श्वास रोग समस्त को है पिलाठू बुढ़ा पर्यंत समस्त को है बेसिक अधिक क्या आम देखा पाइबा आम देखू जे जो पिलांकर जो माँ जो पिलांकर
चाइल्डहुड इन्फेक्शन था अच्छी एवं जो पिला अंडर न्यूट्रिशन अच्छी एवं जो पिला बापा माने स्मोकिंग करुँच से पिला श्वास रोग अच्छी एवं फैमिलियल ट्रेट जो पिला बापा माँ श्वास रोग जीन अच्छी से बापा संतान संतति श्वास रोग होबार चांसेस अधिक था। किंतु सर शिशु मानक वर्तमान है शिशु मान क्षेत्र में आपड़ किभली ट्रिटमेंट करते शिशु रोग आम नॉर्मल देखुँ प्रकृत शिशु रोग नॉर्मली प्रकृत श्वास प्राय 2-3 वर्ष श्वास बोली कहुए ब्रोंकाइटिस कहती। अच्छा एवं ये ब्रोंकाइटिस नॉर्मली ट्रिटमेंट भल हो जाए कि जब 5-6 वर्ष में श्वास वर्ष को 5-6 थर काश है धईस लगे आम भावे श्वास रोग होगा जाऊँगी से समय आम श्वास चिकित्सा करा दरकार ना नॉर्मली 2-3 वर्ष पर्यंत से भाइरल इन्फेक्शन जो काश हुए और ऑटोमेटिक कमी जाए। अच्छा आप क्यों पद्धति से ट्रिटमेंट करते चिकित्सा करते आम बयस जो पिला 4 वर्ष 5 वर्ष जोटा कि ट्रिटमेंट को से बुझीपारती आम निबुलाइज ट्रिटमेंट दो निबुलाइज गोटे मेसीन गोटे अच्छी से मेसीन गैस जाए और गैस अनुसार पिलाटा इनहेल कर भल हो जाए। एवं वयस्क लोक जोटा आपंकर जार टे मेंटल कोऑर्डिनेशन आई आम निबुलाइज दौचु जो मानकर कॉग्निटिव फंक्शन जहाँ कथा कहले बुझीपारे आम गोटे दौचु कहते ड्राई पाउडर इनहेलर कि मिटाडोज इनहेलर से इनहेलर अनुसार रोगी चिकित्सा कले भल हो जाए। सर गर्भावस्था जदि जनक श्वास रोग होची से समय किभली ट्रिटमेंट दरकार जड़े रोगी को जदि जदि माँ को 2 प्रकार जदि माँ को आगुरी श्वास अच्छी एवं से कनसीव कला कहती आजमा इन प्रेगनेंसी एवं जदि माँ को आगुरी श्वास नहीं एवं पेट्रे जो छुआ अच्छी श्वास कहते प्रेगनेंसी इंड्यूस आजमा यही चिकित्सा 2 प्रकार थाए जदि आपको आगुरी श्वास रोगी अच्छी प्रेगनेंसी है चिकित्सा कंटिन्यू कर आम आशा करूँ जदि प्रेगनेंसी अच्छी आगुरी श्वास रोग नाला तो आम से क्षेत्र में इनहेल ट्रिटमेंट देले आम भल हो ट्रिटमेंट पिलापी सेफ पिला किसी क्षति होबार चांसेस न थाए। जड़े गर्भवती महिला भी इनहेलर नहीं पारे निश्चय नहीं पारे किसी असुविधा नहीं भल हो कारण आम जब चिकित्सा न करें तो श्वास रोग हम माँ को से श्वास रोग है पिला को जो ऑक्सीजन कमी से पिलार डेथ हो जाए कि ग्रोथ रिटार्डेशन हो पाए तेणु आमको माँ को बचेले पिला को बचाई पारे। आज्ञा जड़े दर्शक जोड़ी हेले मधु रही आमको कटक फोन कर आपन को स्वागत आज्ञा। हाँ सर जयगुरु कटक मधु दौची आज्ञा मैडम कहतु प्रश्न पचार सर अभिनंदन आपन को भी डॉक्टर संध्या जयगुरु सर मोर प्रश्न होची आम जो स्वास्थ्य रोगटा होची एटा कोन केबे भी कमी पारिबनी कि आ हमर जो आयुर्वेदिक चिकित्सा अछि नॉर्मल कस्टमर की त हम सेटा चिकित्सा करि परिबा कि जदि मां को स्वास्थ्य रोग होईची सेटा पिल्ला को स्वास्थ्य रोग होबो ना एटा वंशगत लक्षण। आज्ञा सर हाँ जदि जदि माँ के बापा को श्वास रोग अच्छी चांसेस था छुआ को श्वास रोग हम कि अर्थनीति रूल जे माँ को श्वास है कि बापा को श्वास छुआ को श्वास रोग हम बोली किंबा जदि माँ को कौन श्वास रोग ना बोले छुआ को हो न पारे ये किसी लिंक ना किंतु संभावना अच्छी एवं संभावना अच्छी मैंने आम सतर्कता अवलम्बन करा पड़ो पिला को काश कफ है काश जब वर्ष को 5-6 थर है आम चिकित्सा करा पड़ो एवं जब चिकित्सा इम्प्रूव ना आम इनहेल करा पड़ो ये सब डाक्तर परामर्श से पिलाटी निश्चय भल हो कौन सन्देह ना। हाँ एक भी से प्रश्न पचारुले जड़े श्वास रोगी केबे भी ठीक हो पारे कि निश्चय संभावना अच्छी निश्चय निश्चय ठीक है एवं विराट बड़े सेलिब्रिटी मैंने श्वास रोग होते लाइफ में बहुत इम्प्रूवमेंट कर इनहेल थेरापी संपूर्ण भल हो किसी असुविधा नहीं किंतु डाक्तर परामर्श आप फॉलो करेंगे हठात आप इनहेलर ने सागे सागे बंद करदे असुविधा हे डाक्तर परामर्श ट्रिटमेंट करेंगे एवं केबे डॉक्टर कहे आप औषध बंद करा पड़े आप फॉलोअप कले निश्चय आप भल हो पारे। एभली किसी कह जे एई सीजन रे अधिक श्वास रोग होता है नॉर्मली जो आप एम्बिएंट ड्रप कर जो शीत लहरी चलती उत्तर भारत और आम ओडिशार मध्य ये समय श्वास रोग आम बहुत देखा पाऊँ एवं जो श्वास रोग जो हूँ जो कोल्ड एनवायरनमेंट जो हूँ जो कोल्ड एनवायरनमेंट बेसी भाइरस एक्टिवेशन हुए एवं जो भूताणु जो कहती एवं ये भूताणु मतलब श्वास रोग गोटे कारण हो पारे तेणु आम से समय आम अत्यंत सतर्कता अवलम्बन करा जथा सकाल सकाल कुड़ी समय बाहर को बाहर कथा नुह घर भितर जब आम रोचु ताले घर झरका कड़ा बंद करा कथा एवं जदि बाहर को जा दरकार पड़े उपराला जी जो समय टी सूर्य किरण थी एवं नंबर 4 है आप घर में धूली रही घर को ओदा करने पोछापोछि करेंगे और घर आसबाबपत्र परिष्कार परिच्छन्न रखिए और घर काठ जाड़े मैडम कि कोयला जाड़े कारण काठ और कोयला जाड़े कौन हुए तार जो कार्बन मोनोक्साइड बाहर और सल्फर डाइऑक्साइड बाहर श्वास रोग बहुत क्षतिकारक हुए तेणु घर जहाँ करेंगे क्लीन फ्यूल यूज कर एलपीजी गैस हीटर यूज कले आपको किसी द्वारा श्वास रोगी अधिक प्रभावित हे निश्चय प्रभावित हे कहते इंडोर एयर पॉल्यूशन कहुए और भारत देखा जाए शतकड़ा 14% लोकर जो श्वास रोग होची ड्यू टू एटमोस्फेरिक इंडोर पॉल्यूशन ये जो इंडोर पॉल्यूशन बहुत क्षतिकारक
कारण आउटडोर पोल्यूशन इनडोर दी प्रकार अच्छी आउटडोर पोल्यूशन आम कंट्रोल कर कि इनडोर पोल्यूशन कंट्रोल कर जदि आम अवेयरनेस न रहा अच्छा एवं ताप कहते घर भर गोबर गैस आपन गोबर पकई घर घरे चूल्हा जाड़े कोयला चूल जाड़े ना काठ चूल जाड़े जब जाड़े बाहर जाड़े और जब जाड़ुंट आप किचन गोटे भेन्टिलेटर रखिए झरका रखिए जहाँद्वारा कि आप गैसटा बाहर पड़ेगा घर भर से धुआटा सर्कुलेट हवा कथा नुह जहाँद्वारा कि आप निजक निजे प्रोटेक्शन नहीं पारे। आज्ञा डॉक्टर राव जड़े दर्शक जोड़े अक्षय आमको फोन कर ढेंकानाल आपन को स्वागत आज्ञा। आज्ञा जो छोट पिला जो गैस देवा दिया हो हाँ सेटा स्वास्थ्य किसी क्षतिकारक कि सर ना ना मोटे क्षतिकार नुह कारण आम तो लाइफ लंग दौनु आम गोटे गोटे पर्टिकुलर पीरियड पर दौचु 2-3 मास दौचु तार बंद बंद हो किसी क्षति हे ना कारण आम जो बटिका आम दौचु से बटिकार 50 भाग भागे होला इनहेलर थेरापी कहते गैस थेरापी तेणु किसी क्षति हे ना और सेफ और भल हबार चांसेस बहुत थाए किंतु या अर्थ नहीं जड़े जब इनहेलर नेला जीवन जाक नब सेमती माने ना किसी अच्छा तेणु डॉक्टर परामर्श आप ने आप हठात प्रीमेचुरी बंद कले आप असुविधा हे तेणु प्रति 3 मास आप इनहेलर आरंभ करें डॉक्टर देखिए प्रति 3 मास रिव्यू करेंगे और जब रिव्यू डॉक्टर भल जी करेंगे बंद करेंगे किंतु निज निजे बंद कर अनुचित हो। डॉक्टर राव जो जगह अधिक ठंडा बा शीत होउची सही जगह यही रोगर प्रभाव केमती रहे जो जगह आप देखिए जो धूली कणा रोचे आप सकाल टेम्परेचर इनफर्मेशन कुड़ी हो जाए से समय आप प्रभाव बेसी हुए और नंबर 3 टेम्परेचर बिलो 6 डिग्री सेल्सियस चांसेस थाए संसर्ग होगा कारण तेणु कोल्ड ड्राई एयर इज मच मोर डेंजरस कोल्ड ठंडा और सुखिला पागटा देहप क्षतिकारक तेणु सकाल सकाल आप उठिले घर बाहर ना और जदि बाहर आप मफलर यूज करेंगे और जब बाहर दरकार अनिवार्य आप प्रोफेशन कारण कि चाकरी कर अनिवार्य तो आप इनहेलर पाखे रखिथे और इनहेलर यूज करेंगे और बाहर को बाहर ओके एगुड़ा आप एभोड करेंगे तो आप निश्चय नॉर्मल लाइफ लीड करेंगे। सर आउ जड़े दर्शक अच्छा सुधीर आमको फोन कर ढेंकानाल आपन को स्वागत सुधीर बाबू। आज्ञा आज्ञा कहतु प्रश्न पचारतु मोर मोर प्रश्न है जो स्वास्थ्य रोग मार अच्छी हाँ हाँ जे सब बाहर नहीं शीत दिन बाहर आज्ञा जो जो गैसटा जो गैसटा कौन असुविधा सुधीर बाबू आउ क्लियरली कहतु शुणा जाऊनी ठीक है कहली से गोटे गैसटा आणुची जो ये गैसटा म से गैसटा कौन असुविधा कि हाँ इनहेलर कहते इनहेलर कहते हाँ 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 कहतु से गैसटा नवा द्वारा कि असुविधा हो कि नहीं जदि माँ को जदि श्वास रोग हो शीत दिन में एवं अन्य दिन माँ को श्वास रोग होना शीत दिन आरंभ 2 सप्ताह पूर्व आप इनहेलर आरंभ करेंगे और शीत दिन सरला बंद करदे तेल आप देखिए माँ को किसी असुविधा हे ना यहाँ तार ट्रिटमेंट मोडालिटी। सर इनहेलर मात्रा अधिक रहिले यार कौन साइड इफेक्ट रहिबो इनहेलर मात्रा अधिक होगा चांसेस कम हुए कारण आप इनहेलर सागे सागे भल हो जाए आने इच्छा हेनी अच्छा एवं इनहेलर पर पार्टी कुलकुचा करदे जहाँ बाकी औषध धोईकी पलैब तेणु असुविधा किसी हे ना। सर ठंडा दिन मानक समस्त जमती काश हुए ठंडा हुए यार भितर अनेक लोक था जो अणनिश्वासी फिल करती से जगह आम कहीपर जन को जड़े श्वास रोगर शिकार होपर ना नॉर्मल कथा या नहीं 2 प्रकार जदि आप आगे श्वास ना एवं टेम्परेचर कम अच्छे श्वास कहते एक्यूट ब्रोंकाइटिस कहती से ट्रिटमेंट भल सागे सागे भल ट्रिटमेंट कले किंतु जो श्वास रोग अच्छी और कोल्ड जो टेम्परेचर श्वास रोग बढ़ीगला से ट्रिटमेंट एग्रेसिव कराया पड़ो करके आम धीरे धीरे औषध बंद कला भल हो आज्ञा सर जन दर्शक जोड़ी ममता आमको फोन कर स्वागत मैडम। हेलो हेलो आज्ञा मैडम कहतु आज्ञा सर सर मु कटक बेंटकर हमर ममता कहूची हाँ सर मोर प्रश्न होची जो हम स्वास्थ्य रोग गर्भवती महिला जब स्वास्थ्य रोग हो जाए तब पेट जो पिलाटा थाए गोटे पिला पेट मरी जाए कि जन्म होला को बहुत कष्ट हो जाए एटा कौन ठीक माने तार ट्रीटमेंट से केमती कौन हो। अच्छा बड़ा प्रश्न तापर हमर जो खाइबा पिबार भी सब कटकणा अछि ना एटा खाइबनी सेटा खाइबनी ठंडा द्वारा माने दूरे की रहिबो जैसे केमिति ट्रीटमेंट। अच्छा खाइबा पीवा ऊपर को परे जीवा सर किंतु आगे एक कथार आपण उत्तर दे दियंतु जने गर्भावस्था जदि जन को श्वास रोग हेउची तार प्रभाव छुआ ऊपर पड़िबो कि पिला ऊपर पड़े कि जदि जदि श्वास रोग अच्छी एवं आप औषध यूज करछंती आपन को रोग निश्चय कंट्रोल हो एटा निश्चय आप निश्चिंत रहंतु जदि आप चिकित्सा करूना एवं भावुँ मोर औषध जो इनहेलर नहीं मोर आडिक्शन हो मो अभ्यास शिकार हो आप औषध जब अवहेला करती ताले आपन देहर जो ऑक्सीजन जीव से ऑक्सीजन छुआ को जीवनी से छुआ उपर जीवन उपर आघात हबार चांसेस थाए एवं जो औषध आम दौचु यहाँ आपंकर रक्त को जाए ना यहाँ कफरे बाहरी पड़ो
ତେଣୁ ରକ୍ତ ଯାଇନି କ୍ଷତିକାରକ ହେବ ନାହିଁ ତେଣୁ ଆପଣ ଭଲ ହେବେ ଏବଂ ଆପଣ ସାଇଡ୍ ଏଫେକ୍ଟ ହେବ ନାହିଁ ତେଣୁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କଲେ ଯେତିକି ଭଲ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ନ କଲେ ଆପଣଙ୍କୁ କ୍ଷତି ହେବ ତେଣୁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ନ କଲେ କ'ଣ ଛୁଆକୁ ଅକ୍ସିଜେନ୍ ଯିବନି ତେଣୁ ଛୁଆ ଉପରେ ଜୀବନ ପ୍ରତି ବିପଦ ଥାଏ ତେଣୁ ମୁଁ କହିବାକୁ ଚାହେଁ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ନିଶ୍ଚୟ କରିବେ ଭଲ ହେବେ ଏବଂ ଔଷଧ ଛୁଆକୁ ନିରାପଦ ଏବଂ ଆପଣଙ୍କୁ ନିରାପଦ। ओके डिलेश्वर रही सर आउ जड़े दर्शक आपको स्वागत से गंजाम आमको फोन कर आपको स्वागत आज्ञा डिलेश्वर बाबू हेलो आज्ञा प्रश्न पचारतु हाँ आज्ञा नमस्कार आज्ञा आज्ञा प्रश्न आज्ञा पचारतु नमस्कार आज्ञा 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 कहतु हाँ ये आज्ञा मोर बयस 50 है हाँ आउ मते सकाळु उठिला ठू माने सेजरे का मते श्वास लाउजी आज्ञा माने सुईथि का मते श्वास उठौजी माने भितरा सुईथि का मते श्वास उठौजी आज्ञा हाँ कहतु हाँ मते इंदी श्वास उठौजी तापरे झाड़ा जदी सफा ही जीवो टिके श्वासटा कमी जाउजी झाड़ा मोर सफा होउनी दीर्घ 20 वर्ष हेलानी। अच्छा आपण ए समस्या विषय डाक्टर को जणाई छंती हाँ जणाई आज्ञा हाँ हाँ जणाई हेले मध्य मोर कमुनी किंतु झाड़ा सफा हेले मध्य मु सेजर सुईथिबा अवस्था रे का मते हालियाडा उठौजी अधघंटा पर का से हालियाडा कमुची। अच्छा डॉक्टर राव आपण किछि पचारिबे हाँ आपण बयस केते आज्ञा 50 हेलानी। अच्छा आपन जदि प्रकृति केवल सोया समय श्वास उठुची आपण दी आपण हार्ट वीक थाई पारे तेणु आपण कौन इसीजी करेंगे और आप इकोकार्डियोग्राफी करेंगे आप हार्ट रोकले मत सकाल सकाल श्वास रोग हो पारे। नंबर 2 है आप जब कहते स्लीप एपनिया कहते आप रात घुंगुड़ी मारुंट तो आप सीओपीडी थाई जो आपको सकाल श्वास हो पारे किंतु श्वास रोग अच्छी एगुड़ाक सकाल सकाल हम केवल धईसा लगे काश हम काश कफ कम बाहर से क्षेत्र आप भाव तो श्वास रोग अच्छी तेणु आपको श्वास रोग थाई कि हार्ट जो श्वास रोग थाई हार्ट रोग जो आप डॉक्टर को परामर्श नहीं आप भाव पड़ो प्रकृत डायग्नोसिस कौन है। सर आम ए दिग को भी जीवा जे जड़े श्वास रोगी कौन खाइबा दरकार न खाइबा दरकार ए संपर्क में आलोचना करबा किंतु दर्शक बंधु एबे समय एक छोट ब्रेक ब्रेक रहिबा खूब शीघ्र फेरिबा। तेबे शीत श्वास केउ मानकु श्वास रोग होता है आम आलोचना कले लक्षण कौन आलोचना कले आलोचना करबा जे प्रकृति में ए श्वास रोगी कौन खाइबे कौन न खाइबे ता आगु वर्तमान जड़े दर्शक आम सहित जोड़ी सर कथा ही आम सहित रही आउे परिचय करदेवाक चाहिए आम सहित पल्मोनारी मेडिसिन स्पेशलिस्ट डॉक्टर CM राव रही आम आलोचना करुचे वर्तमान आउ जड़े दर्शक सर आम सहित जोड़ी कथा ही आपन को स्वागत आज्ञा। हेलो हाँ हेलो कहतु आज्ञा आगे शुणी पार्टी हेलो हाँ आज्ञा प्रश्न पचारतु आज्ञा। आज्ञा मोर श्वास की 6 वर्ष लागी हाँ हाँ किंतु 6 वर्ष ला श्वास होइछि हाँ मु इनहेलर व्यवहार करे हाँ इनहेलर व्यवहार करे एवं बालुकेश्वर बाबू आप प्रथम टीवी वॉल्यूम को म्यूट कर दिंतु आम ठीक रे कथबार्ता करि परिबा। आज्ञा हाँ मु कम कर देछि आज्ञा हाँ पचारतु कहतु किंतु आज्ञा 24 घंटा मोर टीवी वॉल्यूम कमी देछि सर आमको शुणा जाउची आपण कभी नांती बालुकेश्वर बाबू आज्ञा मु 6 वर्ष व्यवहार करछि हाँ बोधे डिस्कनेक्ट हो जाइए। हाँ अनेक समस्या थाए अनेक लोक इनहेलर व्यवहार करती तापर भी श्वास रोग कमी न थाए ए सिचुएशन कौन प्रकृति में एवं ए स्थिति कौन करा जाय परिबो सर। दुकान मार्केट विभिन्न प्रकार इनहेलर मार्केट मिलूँ हाँ इनहेलर विभिन्न प्रकार अच्छी गोटे आपको रोग प्रतिषेधक एवं रोगर लक्षण कंट्रोलर ताकि कंट्रोलर मेडिकेशन रिलीवर मेडिकेशन जदि कंट्रोलर मेडिकेशन रोग भल हो जदि रिलीवर मेडिकेशन रोग भल हेनी रोगर जो पर्यंत आप मेडिसिन अच्छे से पर्यंत इफेक्ट रहे पुणी रोग आउ थे आरंभ हो तेणु डिपेंड अपन दि टाइप ऑफ द मेडिसिन दि पेशेंट परचेज नंबर 2 है आप पेशेंटर टेक्निक ऑफ यूज जो इनहेलर आप नौ प्रकृति प्रॉपर टेक्निक जो नौ करेक्टली औषध भितर जी ना कौन हम से औषध भितर जीवन और रोग कष्ट पाइब मुझे देखी केते लोक कौन करती जो स्प्रे नि मुहर स्प्रे मार दिखती ठीक नियंती मुहर स्प्रे मार दिए भावती मुहर स्प्रे मारे रक्त को जीव हेनी पार्टी स्प्रे मारे और पार्टी भितर जावा पड़े तेणु प्रॉपर टेक्निक देखेबे एवं जदि रोग कंट्रोल आप डॉक्टर कहे कि मोर रोग कहीं कमुनी आप डॉक्टर देखिए मुझे टेक्निक यूज करुँची तेणु डॉक्टर आप कहे प्रकृत में प्रॉपर टेक्निक यूज जब हाँ कहे भावते आप रोगटा कंट्रोल होची तेणु जो भावुँ जो औषध नौ कहीं भल होनी दुईटा कारण अच्छी
इम्प्रॉपर टेक्निक एवं इनकरेक्ट मेडिकेशन आज्ञा। तेणु आप डॉक्टर से परामर्श करूँ निश्चय आप सिम्पटम कंट्रोल एटा मुझे ग्यारंटी दूसरी आपको। आज्ञा आज जन दर्शक सर अच्छा कालंदी रही से आमको ढेंकानाल फोन कर आपको स्वागत आज्ञा प्रश्न पचारतु। ଆଜ୍ଞା ନମସ୍କାର। आज्ञा ଆଜ୍ଞା ଯୋଉ ଶ୍ୱାସରୋଗ ଆମର ରହୁଛି हाँ ସେଥିପାଇଁ ମାନେ ଏଇଟା ଗୋଟେ ପାରିବାରିକ ରୋଗ ନା ପାରିବାରିକ ମାନେ ଜଣେ ଫ୍ୟାମିଲି ଜଣଙ୍କର ରୋଗ ସେଇଟା ଅଛି ସେଇଟା ଆଉ ଥରେ ଆଉ ଫ୍ୟାମିଲିର ବ୍ୟକ୍ତିଗତ ଭାବରେ ରୋଗ ହେଇପାରିବ? हाँ सर परिवार रे आपण कहि सारी जे परिवार जण को हितले चांसेस संभावना थाए अन्य मानु को हेबो आउ थरे सर कहि दियंतु आपण टिके जदि माँ को श्वास रोग अच्छी कि बापा कि माँ जो श्वास रोग अच्छी प्राय 15-20% पिला मानक हो पारे यदि बापा माँ उभय श्वास रोग अच्छी 30% हो पारे किंतु अर्थ नुह जे रूल जे बापा को श्वास मो पिला को श्वास से अर्थ नुह। हाँ एनवायरमेंट उपर रहा आपन लाइफस्टाइल उपर रहा एवं आपन जेनेटिक एनवायरमेंट उपर रहा एवं आपन विभिन्न पारिपार्श्विक उपर ताकू देखि श्वास रोग होता है तेणु डरबार जेम डायबिटिक रोग बापा को डायबिटीज है पुओ को डायबिटीज माने नहीं किसी चांसेस थाए आपन जीन अच्छी कि रोग रोग को आपन को सतर्क होगा पड़ो मन मो बापा को डायबिटीज अच्छी मो मतलब जीन अच्छी जब मुझे लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन करें मतलब डायबिटीज हेनी ठीक सेमती मतलब श्वास रोग जीन अच्छी जब मुझे सतर्क चलिए ताले आपन मत श्वास रोग हम ना तेणु आप लाइफस्टाइल उपर श्वास रोग निर्भर करुँची आज्ञा 30% चांस अच्छे श्वास रोग हो पारे कि मेडिकेशन भल हो आप आज्ञा डॉक्टर राव आज जन दर्शक अच्छा सस्मिता आमको फोन कर भुवनेश्वर से आमको फोन कर हेलो आपन को स्वागत मैडम। हेलो सर नमस्कार। आज्ञा प्रश्न पचारतु। सर मोर ट्विन्स पिला हेलो सर आज्ञा कहतु सर मोर ट्विन्स पिला मोर श्वास थिला किंतु मो पुओ को श्वास होची हेलो अच्छा हाँ शुणी पारुछ मैडम कहतु मैडम से जहाँ कहते ट्विन्स थिला तांकर आ तांकठू तांको पिला मानकु भी श्वास रोग होउची बोली से पचारुछंती बोधे श्वास रोग मुझे कहली श्वास आम चिकित्सा किसी चेंज हो ना चिकित्सा से चिकित्सा भल जोटा कि नॉर्मल चिकित्सा हुए एवं चिकित्सा में भल होती तेणु आम धैर्य धरवा पड़ो पिला रेगुलर शिशु रोग विषय देखा पड़ो एवं ता द्वारा पिलाटी नॉर्मल लाइफ लीड कर पारिबो। अच्छा सर आमे कथा होतले पूर्वरु जे जणे व्यक्ति जहाकू श्वास रोग होईची से कोन खाइबा उचित कोन न खाइबा उचित जदि जन श्वास रोग अच्छी हाँ केतरा जिनस खाइबा उचित है जो जिनस विटामिन सी प्रचुर परिमाण जता साग हाँ लेंबू तटका परिया पत्र हाँ हाँ फल विटामिन सी प्रचुर थाए एवं एक स्टडी देखा विटामिन सी जो खाद्य अच्छी आपको श्वास रोग की चांसेस कम थाए। हाँ आप एभोड करेंगे जंक फूड एभोड करेंगे ऑयली फूड एभोड करेंगे एवं जो जिनस आपंकर प्रिजर्वेटिव बेसी अच्छी ताको एभोड करेंगे किंतु मुझे कहीदा चाहे जो खाद्य सज पनीपरिया युक्त खाद्य श्वास रोग बहुत भल माछ छोट माछ भल किंतु ता द्वारा आपन को निश्चय डाइट उपर किसी रोल अच्छी अदरवाइज डाइट उपर किसी रोल नहीं प्रोवाइडेड यू लीड ए हेल्दी लाइफ ओके तेणु अनहेल्दी लाइफ में जंक फूड जंक फूड को अवॉइड करबा दरकार हाइपरटेंशन डायबिटीज एवं श्वास रोग तीनटा को जंक फूड मना आपन ता द्वारा निश्चय डाइट उपर यार किसी रोल अच्छे अदरवाइज डाइट रो सेम किसी रोल नहीं श्वास रोग को बढ़ाया हाँ सस्मिता आम सहित फोन लाइन रे रही आउ किसी से प्रश्न रखिछंती कोन मैडम सर ताकू डॉक्टर कहिछन जे क्षीर खाइया को दबोनी तो जो बाहर जिनस जो कुरकुरे हेरिका सब खाउची तो छाती पड़ुची तो छाती गैस होई कि तेरा पेला उठ जेटा माने कोन मैडम कुरकुरे आपन कहले माने जंक फूड भीतर कुरकुरे मैडम आसुची एवं कुरकुरे जो आपन जो रहउची प्रिजर्वेटिव से प्रिजर्वेटिव छुआ को मुटे शूट करिवो नाही तेणु दया करी कुरकुरे पिला को अभ्यास करंतुनी पिला को घर जिनस ताको जो भजा 12 मजा भजा मिक्सचर कि आप घरे जो छाणी दिंतु निज भल तेल दिंतु निश्चय छुआ को अभ्यास करेंगे कुरकुरे मैडम बाहर को समस्त को बारण तेणु ता भर रैंडमली खाई अलग कथा कि रेगुलर मैडम हैबिट करतुनी ताद्वारा कौन हम पिला को श्वास रोग बढ़ और अनहेल्दी लाइफस्टाइल भी आसीज तेणु से आप एभोड कर उचित संपूर्ण बारण कर उचित। सर शेष में आम दर्शक मानक आप कौन परामर्श देवे गोटे भल गोटे परामर्श रहा जे आप जंक फूड को अवॉइड करूँ स्ट्रीट फूड को अवॉइड करूँ या आप किसी परामर्श देवे कि डाइट जमी कहली डाइट को एभोड करेंगे जब शीत दिन हूँ आप बाहर टी रेस्ट्रिक्शन करेंगे जो कुड़ी करते जदि जी सन्ध्या जी जोग करेंगे प्राणायाम करेंगे एवं सज तटका पनीपरिया खाइबे एवं डॉक्टर को परामर्श रिटिन एक्शन प्लान डॉक्टर जहाँ कहते प्लान अनुसार ट्रिटमेंट करेंगे एवं इनहेलर व्यवहार करेंगे इनहेलर निश्चय व्यवहार करें कारण इनहेलर आपको भल कर एवं कौन क्वाक द्वारा बाय सेवन इनहेलर आपको लाइफ लॉन्ग एडिक्शन हम कि आपको साइड इफेक्ट किसी हम नहीं कारण इनहेलर लो डोज मैक्सिमम क्योर एवं कफरे बाहरी पड़ो ये रक्त को जीव ना तो इनहेलर ही ओनली आंसर टू कंट्रोल आजमा एंड टू क्योर आजमा इन द फ्यूचर नंबर 1 नंबर 2 जब बापा को श्वास रोग है
ପିଲା ଆମର ହେଇପାରେ କି ନ ହେଇପାରେ ମଧ୍ୟ ଯଦି ହେଲେ ଚିକିତ୍ସା ଦ୍ୱାରା ପିଲା ଭଲ ହେଇଯାଇପାରେ ଏଇଟା ହେଲା ମୋର ମେସେଜ। ओके धन्यवाद डॉक्टर राव अधिक आलोचना आम सहित पल्मोनारी स्पेशलिस्ट डॉक्टर सीएम राव रही शीत और श्वास संबंधित आमर जो आज आलोचनार विषय वस्तु रही से संपर्क में अधिक आलोचना करते विशेष परामर्श भी आमको से बांटिले जंक फूड स्ट्रीट फूड को अवॉइड करवा तार भितर जदि आपण भावुंट जे आपन को श्वास रोग होती ताहले आपण खूब शीघ्र विलंब न करी डाक्तर परामर्श नियंतु। पुणी थे सर धन्यवाद आपको नमस्कार। आम स्वतंत्र उपस्थापना चिकित्सक को एटी रखा नमस्कार।